ईद उल अज़हा से पहले ये टूल लाजमी ख़रीद लें। ईद पे आपकी तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। सिर्फ इस टूल की वजह से आज से पहले आप इस टूल को सिर्फ़ और सिर्फ पाँव को साफ़ करने के लिए यूज़ करते थे, लेकिन आज की वीडियो को देखने के बाद आप हैरान हो जाएंगे। इतने ज़बरदस्त हैरान कुन इस्तेमाल आपके साथ शेयर करूंगी और साथ ही साथ बर्तन धोने वाला जादुई पाउडर आपको बनाना सिखाऊंगी, जिससे आपके काले गंदे तरीन बर्तन मिनटों सेकंडों में साफ़ हो जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज की वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मेरी एक छोटी सी हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इससे आपकी बहन की हौसला अफजाई होती है। ये टिप मेरी काले गंदे तरीन बर्तनों को लेकर है। आपको पता है, जब हम सादे चावल बनाते हैं या फिर आलू बॉयल करते हैं या फिर हम कोई भी चीज़ बॉयल करते हैं किसी भी बर्तन में, तो हमारे बर्तन का बहुत बुरा हाल हो जाता है। जिस तरह से आप देख रहे हैं, प्रेशर बहुत ज़्यादा गंदा हो चुका है, काला हो चुका है। इसमें मैंने आलू बॉयल किए थे तो इसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। अब इसको हम साफ़ करेंगे तो हमारे बाजू में दर्द होना शुरू हो जाता है, क्योंकि ये बहुत बुरी कालक जम चुकी है और इसको साफ़ करने में बहुत ज़्यादा मेहनत लग जाती है। लेकिन जो मैं आपको पाउडर बताऊंगी बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से काम करेगा और इतना पावरफुल है कि इसको लगा के बस आपने 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। सारी की सारी कालक खुद ब खुद साफ़ हो जाएगी। आपको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और ना ही आपका टाइम ज़ाया होगा। यहाँ पे मैंने इसको इस तरीके से पाउडर लगा के रख दिया था और साथ में सिरका थोड़ा सा इसमें डाल दिया था। तो ये देखें, जितनी भी कालक होगी ना वो खुद ब खुद साफ़ हो जाएगी। ये इतना पावरफुल है। आपने वीडियो को लाजमी देखना है, फुल वॉच करना है। इस पाउडर को बनाने का तरीका भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। सारी चीज़ें आपके किचन में मौजूद होंगी। तो मैंने ये वाला पाउडर इसको लगा के थोड़ी देर के लिए रख दिया था। आपके सामने मैं हल्के हाथों से रफ कर रही हूँ। ना तो आपकी मेहनत लग रही है और ना ही आपका टाइम ज़ाया होगा। और आपका बर्तन भी मिनटों सेकंडों में साफ़ सुथरा हो जाएगा। इसकी सारी की सारी कालक ख़त्म हो जाएगी। जब आप इसको इस्तेमाल करेंगे तब आपको पता चलेगा कि ये कितना जादुई पाउडर है, जो आपके काले गंदे तरीन बर्तनों को चमका देगा। इसको बनाने का तरीका देख लीजिए। कोई भी चीज़ आपने मिस नहीं करनी। सबसे पहले एक बोल लेंगे, बोल के अंदर 1 चम्मच गंदम का आटा डाल देंगे, जो कि सफाई के लिए बहुत ही पावरफुल होता है। अब इसमें 1 चम्मच नमक डाल देंगे, जो कि हमारे खानों में इस्तेमाल होता है। 1 चम्मच मीठे सोडे का शामिल कर देंगे। उसके बाद 1 चम्मच हम टाटरी का पाउडर डाल देंगे। उसके बाद 1 चम्मच हम सर्फ डाल देंगे। कोई भी सर्फ आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी आपके घर में अवेलेबल हो। 1 चम्मच भर के हम रेत शामिल करेंगे। जी हाँ, रेत बर्तनों को साफ़ करने के लिए बहुत ही बेस्ट होती है। आपको पता है, पुराने वक्तों में बहुत से लोग रेत से बर्तन धोते थे। यार, जब हम खुद छोटे होते थे तो हम भी रेत से ही बर्तन धोते थे। रेत और काले साबुन से जो देगचे होते हैं ना, वो जब हम साफ़ करते थे तो इतने ज़्यादा चमकते थे कि आपकी सोच से भी ज़्यादा। तो जब आप इस रेत को इस पाउडर में इस्तेमाल करेंगे तो आप देखेंगे, आप हैरान हो जाएंगे। आपके काले तरीन गंदे तरीन बर्तन मिनटों सेकंडों में साफ़ हो जाएंगे। और पुराने ज़माने में लोग लकड़ियों की राख से भी बर्तन धोते थे और गोबर की राख से भी बर्तन धोते थे और इनके बर्तन दूर से ही चमकते थे। और अगर आज भी आप किसी गांव में चले जाएं तो वो लोग ऐसे ही बर्तन साफ़ करते हैं। तो आपने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना और पाउडर बना के रख लेना। जब आपका कोई भी बर्तन काला हो जाए, इस तरीके से साफ़ कर लिया, आपका काले से काला बर्तन मिनटों सेकंडों में साफ़ सुथरा हो जाएगा। चलते हैं जी नेक्स्ट टिप की तरफ। मेरी पुदीने को लेकर है। ढेर पुदीने को मिनटों सेकंडों में साफ़ करने का बहुत ही ज़बरदस्त तरीका आपके साथ शेयर करूंगी, जो आज से पहले आपने यूट्यूब पर कभी नहीं देखा होगा। चाहे आपके पास पुदीने की 1 गट्ठी हो या फिर 10 गट्ठियाँ हों, आप मिनटों सेकंडों में इसको साफ़ कर लेंगे बिना किसी मेहनत के, बिना किसी मशक्क़त के। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने पुदीना ले लिया और साथ में कटर ले लिया। ये कटर इतना ज़बरदस्त है कि ये आपके घंटों के काम मिनटों में कर देता है। इतना ज़बरदस्त ये पावरफुल है। बस आपने पुदीने को इसके सुराखों के अंदर डाल देना है, इस तरीके से जिस तरह से आप वीडियो में देख रहे हैं, और इकट्ठा आपने एक ही दफ़ा सारा का सारा खींच लेना। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आपका पुदीना भी साफ़ हो जाएगा और आपको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो अगर आपके पास ये वाला कटर है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपके पास नहीं है तो अभी से खरीद लीजिए। ये ईद पे आपके बहुत काम आएगा, आपके कामों को आसान बना देगा। ईद पे आपको पता है बहुत ज़्यादा काम होते हैं, तो अगर ये वाला कटर आप खरीद लेते हैं तो ईद पे आपकी तमाम की तमाम परेशानियां खत्म हो जाएगी और आपके टाइम की बहुत ज़्यादा बचत होगी। इससे आपका टाइम बिल्कुल भी ज़ाया नहीं होता। ये टिप मेरी चीनी को लेकर है। चीनी आपको पता है गर्मियों में इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा चींटियाँ आ जाती हैं, तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि चीनी को हम चींटियों
चींटियों से किस तरह से महफूज कर सकते हैं। बस आपने 4 से 5 लौंग ले लेने हैं। अगर आपकी चीनी थोड़ी ज़्यादा है तो आप ज़्यादा ले लीजिए। यहाँ पे मेरी चीनी थोड़ी थी तो मैंने 5 से 6 अदद लौंग ले लिए हैं और इस तरीके से हम चीनी के अंदर रख देंगे। अब इसको हमने कवर करके रख देना है, कोई भी इसके अंदर चींटी नहीं जाएगी। चलते हैं जी नेक्स्ट टिप की तरफ, जो कि मेरी चावलों को लेकर है। अक्सर हम जब बहुत ज़्यादा चावल हमारे घरों में आते हैं तो क्या होता है कि इसमें सुंडियाँ पड़ जाती हैं, सुसरियाँ पड़ जाती हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आप चावलों को सालों साल के लिए किस तरह से महफूज कर सकते हैं। तो मैं आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगी आपके साथ कि जब भी मेरे घर में चावल आते हैं ना तो मैं इनको किस तरीके से महफूज करती हूँ। एक तो मैं किसी भी ड्रमी टब में नहीं डाल के रखती, बाहर इनको खुली हवा में रखती हूँ, जैसे कि तोड़े वगैरह में होते हैं तो तोड़े में ही रहने देती हूँ। और दूसरा, इसके अंदर जो है ना तोड़े के अंदर मैं क्या करती हूँ, लहसुन के जवे इस तरीके से 5 से 6 डाल देती हूँ। इससे क्या होता है कि लहसुन की जो स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है ना, इससे ना तो कोई सुसरी आती है और ना ही कोई सुंडी पड़ती है चावलों में। और साथ में इस तरीके से 2 माचिसें लेके खोल के रख दीजिए। इनका जो दारू होता है ना, इसके अंदर भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है जो कि बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से वर्क करती है। तो इस तरीके से आप अपने चावलों को सालों साल के लिए महफूज कर सकते हैं। आप यकीन करें, मेरे चावल 1 साल तक भी अगर रहते हैं तो उनमें कोई सुसरी, कोई सुंडी नहीं पड़ती। चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही यूज़फुल और इंटरेस्टिंग होने वाली है। इस टिप को जब आप यूज़ करेंगे तो तब ही आपको पता चलेगा कि ये कितने काम की चीज़ है। तो ईद से पहले पहले इस टूल को घर में ला कर रख लें, आपकी सारी की सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। अगर आपके पास नहीं है तो अभी से ख़रीद लीजिए। ये सिर्फ़ और सिर्फ 20 रुपये का आता है। आज की वीडियो देखने के बाद आप इसको ज़रूर ख़रीदेंगे क्योंकि ये आपकी बहुत बड़ी परेशानी को ख़त्म कर देगा। ईद पे आपको पता है पुरानी छुरियाँ होती हैं, चाकू या फिर जिन छुरियों के ऊपर जंग लग चुका है या जो अच्छे से काम नहीं करते, तो सभी की ज़रूरत पड़ने वाली है। ईद पे हर किसी को छुरियों की ज़रूरत पड़ती है और आप इसको तेज़ करवाने के लिए बाज़ार जाते हैं, पैसे खर्च करते हैं। तो आज मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ऐसी टिप देने जा रही हूँ जो कि 100% वर्क करती है। आपकी पुरानी से पुरानी छुरी इतने ज़बरदस्त तरीके से तेज़ हो जाएगी और आपके पैसे भी बच जाएंगे और आपकी मेहनत भी नहीं लगेगी, टाइम भी बच जाएगा। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आप घर बैठे बगैर मेहनत के, बगैर पैसे खर्च किए पुरानी से पुरानी छुरियों को इतना तेज़ कर सकते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। तो कुछ लोग इस चावे को पाँव को साफ़ करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, कुछ लोग चावा कहते हैं और कुछ इसको टूल कहते हैं। जो भी है, ये बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से वर्क करता है, आपकी सारी की सारी छुरियों को तेज़ करके रख देगा। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ये वर्क करता है। तो चलते हैं इसकी नेक्स्ट टिप की तरफ, वो भी देख लेते हैं। वो भी बहुत ही कमाल की और बहुत ही ज़बरदस्त है। जब भी आपने छुरी को तेज़ करना है ना, तो छुरी को तेज़ करने से पहले इसके ऊपर नमक ज़रूर डाल देना है। इस तरीके से आपकी बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से छुरी तेज़ हो जाएगी। चलते हैं जी नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप ये है कि आपने इसे अच्छी तरह से गर्म कर लेना है और किसी भी सूती कपड़े में लपेट लेना है। अक्सर औरतों के जिस्म में दर्द वगैरह होती है या फिर जो लोग बूढ़े होते हैं उनके जॉइंट में पेन रहता है। इस तरह से अगर आप इसको गर्म करेंगे और किसी सूती के कपड़े में आप इसको डाल के टकोर करवाएंगे। पुराने वक्तों में अगर किसी को चोट लग जाती थी तो लोग ईंट को तोड़कर गर्म करते थे और इसकी टकोर करवाते थे। तो ये भी ईंट से बना होता है। हमारे घरों में बुजुर्गों के जोड़ों में अक्सर दर्द रहता है तो आप उनके इस तरह से टकोर करवा सकते हैं गर्म करने के बाद। इसका फ़ायदा ये होता है कि ये जल्दी ठंडा नहीं होता, इसको बार बार गर्म नहीं करना पड़ता। अगर आप इसको अच्छी तरह से गर्म करते हैं तो ये आधा घंटा बिल्कुल भी ठंडा नहीं होगा और आपको दर्द से फ़ौरन सुकून मिल जाएगा। उम्मीद करती हूँ आज की सारी टिप्स आपको पसंद आई होंगी। अगर इनमें से कोई भी टिप्स आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे न्यू है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिले। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।